Now next example, we want to displaying again some pattern with the help of single loop as well as single printf or combination of loop or printf like that. Means this pattern becomes like that or displays like that star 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 4 time stars. Next time again star star. Next time 3 stars, next time 2 stars, next time 1 stars, like that. We want to managing that kind of pattern as we seeing every time. Again is case mein number of row kitne hai? There are 4 row, line 1, line 2, line 3, line 4. Again initial value ke required 1 up to 4. Therefore we are using same loop, there is no change in the loop. But how to managing this pattern using printf? Observe some behavior of the printf as we seen in first case. Jab is loop ke body ka first time execution ho to first time I ka value kya manage hoga 1, next time 2, next time 3, next time 4. Therefore we are managing its logics in the form of I. Total is case mein kitne case manage karne ki requirements hain? Width value and number of displayed characters means star. Character is nothing but it is number of required stars. In first case every time we are seeing here, every time total width kitna required is case 1 2 3 4. Therefore width is fixed every time, therefore we don't change. We are writing printf percent. First of all, we are writing width value. अगर width fixed है, then directly use कर सकते हो. Plus star spaces left में required है और right में on the left position. Therefore, we are not using flag value as minus. We are using simply only width value because in default case spaces will be printed on the left direction. Next, अगर same space right hand direction में required है, like that. You want to some that pattern. Then इस case में use क्या करो? -4. But here we are using 4 because width value is every time is 4. Therefore, there is no change. But what is the value of character pickers? Let's see first time. Jab I ka value 1 hai, is case mein number of stars kitne required hai? 4. Jab I ka value 2 hai, then stars kitne required hai? 3. Jab I ka value 3 hai, stars kitne required hai? Only 2. I ka value jab 4 hua, to stars kitne required hai last case mein? I का वैल्यू 4 है लेकिन रिक्वायर्ड स्टार्स कितने ओनली 1. हाउ टू मैनेजिंग दिस एक्सप्रेशन मींस हियर एवरी टाइम नंबर ऑफ रिक्वायर्ड स्टार्स आर फ्रीक्वेंटली चेंज्ड देयरफॉर वी आर यूजिंग स्टार हियर देन एस स्लैश एन विड्थ तो ऑलरेडी फिक्स्ड कर चुके हैं एज ऑफ 4 देयरफॉर देयर इज नो नीड ऑफ सप्लाइंग विड्थ वैल्यू हियर वी आर सप्लाइंग वैल्यू ऑफ 4 फर्स्ट स्टार फर्स्ट स्टार के प्लेस मींस फर्स्ट स्टार ये स्टार किसके लिए मैनेज हो रहा है 4 कैरेक्टर्स. First of all, how to calculate? Previous case में directly क्या pass किया था space पर I. पर I pass करो तो first time I का value 1 है इसलिए pass भी क्या हुआ 1. इसलिए total star कितने print होंगे 1. इन इस case में इसके लिए expression manage करना होगा और I का value 1 है तो required value क्या है 4. It can be write down like that. 5 minus 4 is equivalent to 1. 5 minus 4 sorry. 5 minus 4. Here, what is the expressions for for given case? Here we are using expression of I ka value 4 hai, then required kya is case mein? I mein kya add karein jisse aapko value kya mil jaye 4? I plus 3. I plus 3 is equivalent to 4. I plus 3. Again I ka value kya hai? Oh, we are mistaking here. इस करेंटली आई के साथ कौन सा ऑपरेशन अप्लाई करोगे जिससे आपको रिक्वायर्ड वैल्यू मिलेगा. रिक्वायर्ड वैल्यू क्या है? जब आई का वैल्यू 1 है देन वैल्यू क्या रिक्वायर्ड है 4. जब आई का वैल्यू 2 है देन रिक्वायर्ड वैल्यू क्या है 3. देन वी कैन राइट सम एक्सप्रेशंस लाइक दैट 5 माइनस आई एक्सप्रेशन इज नथिंग बट हियर वी आर यूजिंग 5 माइनस आई 5 माइनस जब आई का वैल्यू 1 हुआ तो 5 माइनस 1 like that. First of all I का value क्या हुआ 1 इसलिए 5 minus 1 का equivalent meaning क्या first time जब I का value 1 है तो value क्या मिला इस केस में 4.
नेक्स्ट टाइम आई का वैल्यू क्या हुआ, टू, फाइव माइनस टू इज थ्री, फाइव माइनस थ्री इज टू, फाइव माइनस फोर इज वन, लाइक दैट। देयरफॉर वी आर यूजिंग एक्सप्रेशन हियर फाइव माइनस आई। नेक्स्ट वन, हाउ मेनी मैक्सिमम स्टार्स आर रिक्वायर्ड, देर आर फोर स्टार्स मैक्सिमम एट एनी टाइम। लेट्स सी हाउ टू मैनेजिंग दिस लूप। फर्स्ट ऑफ ऑल अगेन इनिशियल वैल्यू ऑफ आई इज वन, वी आर एग्जीक्यूटिंग दिस कोड वन बाई वन, इनिशियलाइजेशन इज वन, कंडीशन टेस्टिंग i लेस देन इक्वल्स टू फोर, i का करेंट वैल्यू वन है, वन लेस देन इक्वल्स टू फोर, कंडीशन इज ट्रू, टू है तो बॉडी पार्ट एग्जीक्यूट करेंगे, बॉडी पार्ट के अकॉर्डिंग करेंटली i का वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है, वन, देयर फोर इट इज इक्वल टू फाइव माइनस वन, मीन्स वी आर रिप्लेसिंग फोर, मीन्स इसका लॉजिकल मीनिंग क्या हुआ, 4.4, फोर बिट्स में कितने स्टार प्रिंट होंगे, बिगिनिंग फोर स्टार्स, इट विल प्रिंट्स बिगिनिंग फोर स्टार्स, अकॉर्डिंग टू स्लैश एन कर्सर विल बी मूव्ड ऑन द बिगिनिंग पोजिशन ऑफ द सेकेंड लाइन। नेक्स्ट टाइम अगेन सेकेंड टाइम जब सेम एक्सप्रेशन फिर से सॉल्व करेंगे, नेक्स्ट टाइम आई का वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल बॉडी के जस्ट बाद चांस किसको मिलेगा, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, देयरफॉर आई बिकम्स टू, वैल्यू ऑफ आई बिकम्स टू। नेक्स्ट वन अगेन कंडीशन टेस्टिंग, आई का वैल्यू टू, इसलिए कंडीशन में आई के प्लेस पर क्या रिप्लेस करेंगे, वैल्यू एज टू, टू लेस देन इक्वल्स टू फोर, कंडीशन अगेन टू, कंडीशन टू है तो फिर से बॉडी पार्ट को चांस मिलेगा, प्रिंट एफ, आई का वैल्यू टू फाउंड, इसलिए आई के प्लेस पर रिप्लेस करेंगे, करेंट वैल्यू एज टू, व्हाट इज द सब्ट्रैक्शन, फाइव माइनस टू इज थ्री, इट इज इक्वल टू थ्री, देन स्टार के प्लेस पर क्या रिप्लेस करेंगे, इस प्लेस पर आर्गुमेंट वैल्यू थ्री फाउंड होगा, रिप्लेस किया हुआ थ्री, इट विल बिकम सिमिलर टू परसेंट 4.3, 4.3 में अगेन नेक्स्ट टाइम सेम स्ट्रिंग डिस्प्ले हुआ इन द फॉर्म ऑफ फोर बिट्स, बिट्स एवरी टाइम सेम है, इन इस केस में नंबर ऑफ स्टार्स कितने रीड होंगे, थ्री स्टार्स, डिफॉल्ट जस्टिफिकेशन इज राइट टू लेफ्ट, देयरफॉर वी आर डिस्प्लेइंग राइट टू लेफ्ट थ्री टाइम्स स्टार्स, देन अकॉर्डिंग टू स्लैश एंड कर्सर विल बी अवेलेबल ऑन द नेक्स्ट लाइन। इन नेक्स्ट केस अगेन बॉडी पार्ट के जस्ट बाद चांस किसको मिलेगा, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, आई प्लस प्लस, वैल्यू ऑफ आई कम्स थ्री, अगेन कंडीशन टेस्टिंग, कंडीशन टेस्ट करें, कंडीशन क्या है, आई लेस देन इक्वल्स टू फोर, और आई का वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है इस केस में, थ्री, इसलिए कंडीशन के यूज करेंगे, आई के प्लेस पर थ्री रिप्लेस कर सकते हैं, थ्री लेस देन इक्वल्स टू फोर, अगेन कंडीशन इज टू, कंडीशन टू देन फिर से चांस किसको देंगे, बॉडी पार्ट, बॉडी के अंदर 5 माइनस आई के प्लेस पर क्या रहेगा, मीन्स थ्रू आउट दिस बॉडी या कहीं भी अगर आपने प्रिंट एप के अंदर वेरिएबल्स यूज किए हैं तो सबसे पहले वेरिएबल्स के प्लेसेस पर वेरिएबल्स का वैल्यू रिप्लेस हुआ, आई के प्लेस पर क्या आएगा, 5 माइनस आई, वैल्यू ऑफ आई इज 3, देयरफॉर इट इज 3, 5 माइनस 3 इज इक्वलेंट टू 2, देयरफॉर वी आर सप्लाइंग इनडायरेक्टली 2, देन स्टार के प्लेस पर रिप्लेस क्या करेंगे, 2, इट विल बिकम्स लाइक अ 4.2, अगेन 4 बिट्स में नंबर ऑफ स्टार्स कितने रीड होंगे, बिगिनिंग 2 स्टार्स, देयरफॉर इट विल प्रिंट्स 2 टाइम्स स्टार्स, अकॉर्डिंग टू स्लैश एंड कर्सर विल बी अवेलेबल ऑन द नेक्स्ट लाइन। इन नेक्स्ट केस अगेन बॉडी में एग्जीक्यूट होने जस्ट बाद फिर से चांस किसको मिलेगा, आई प्लस प्लस, देयरफॉर वैल्यू ऑफ आई बिकम्स 4, आई का वैल्यू 4 हो चुका है, इसलिए फिर से कंडीशन टेस्ट करेंगे, तो कंडीशन के केसेस में अगेन वेरिएबल्स के प्लेस पर वेरिएबल्स का वैल्यू रिप्लेस करो, आई का वैल्यू 4 फाउंड, इसलिए आई के प्लेस पर क्या आएगा, 4, 4 लेस देन इक्वल्स टू 4, कंडीशन अगेन ट्रू, अगेन ट्रू तो फिर से बॉडी पार्ट एग्जीक्यूट हो किसी भी प्लेस को प्रोसेस करने के लिए, अगर कहीं भी वेरिएबल्स फाउंड हो रहा है वेरिएबल्स के प्लेसेस पर एवरी टाइम रिप्लेस क्या करेंगे इट्स वैल्यू, आई का वैल्यू क्या है 4, देयरफॉर इट इज इक्वल टू 5 माइनस 4, डिफरेंस इज वन, इट विल बिकम सिमिलर टू 4.1, देन फोर बिट्स में कितने स्टार रीड हो रहा है, ओनली 1 स्टार, देयरफॉर इट विल प्रिंट्स ओनली 1 स्टार, एंड कर्सर विल बी मूव्ड ऑन द नेक्स्ट लाइन और लास्ट लाइन, देन नेक्स्ट टाइम आई में इंक्रीमेंट हो, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी 5, अगेन वी आर टेस्टिंग कंडीशन, आई के कंडीशन में आई के प्लेस पर आई का वैल्यू रिप्लेस करें 5, 5 लेस देन इक्वल्स टू 4, कंडीशन बिकम फॉल्स, देयरफॉर दिस इज द फाइनल रिजल्ट ऑफ गिवन पैटर्न।